गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। इट्स योर ब्लॉगर स्वाधीन। तो आज हम जाने वाले हैं बाल्डा कैब में। तो फिलहाल टाइम हो रहा है 4 बजने वाला है, तो अभी हम निकलेंगे। तो आज हमारा विक्की भाई का बर्थडे है, तो वहाँ सेलिब्रेट करेंगे, कैंपिंग करेंगे, सब इंजॉय करेंगे। आप लोग आगे देखते रहिए। तो अभी हम इधर से निकलेंगे। तो अभी देखो एक बोलेरो जा रहा है, तो अभी हम और सूरज में भी तो जाएंगे बाइक में। हाय गाइस। तो अभी हम सब रुके हैं यहाँ चाय पीने के लिए। बहुत ठंड लग रहा है, लामतापुर में रुके हैं। देखो चाय बोलते हैं। Few minutes later. तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं बाल्डा कैब में। तो अभी टेंट हमारा लग रहा है, देख सकते हो। तो अभी यहाँ एक टेंट लग रहा है और पीछे एक टेंट लगेगा। तो अभी बाइक का लाइट में है, तो एंजॉय कर रहे हैं हम लोग, डांस कर रहे हैं। तो अभी वो टेंट लगा रहा है, देखो पूरा टेंट फेंट लगा चुके हैं हम लोग। तो 3 गाइस, तो अभी हमारा चिकन बनेगा और जीरा राइस बनेगा। तो अभी चिकन को वॉश कर रहे हैं सब। तो बना रहा है। हाँ बना ले भाई, मैं नहीं बनाऊंगा। यहाँ पे आग लगाने के लिए पूरा सब स्टार्ट कर चुके हैं हमारा विश्व भैया और साहिल भाई। अभी हमारा आग लग चुका है, सब बैठे हैं। लग चुका है। बहुत ठंड लग रहा है यार यहाँ बहुत। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। तो मैं कल रात में आपको दिखाया था बाल्डा कैंप में रुके थे हम। तो कैंप करके रुके थे हम लोग। तो फिलहाल सुबह का 4 बज चुका है। तो फिलहाल हम उठ के अभी आए व्यू देखने के लिए। तो सामने देखो व्यू पॉइंट है, अभी जाएंगे हम वहाँ, आपको दिखाएंगे। और पीछे वो लेक, सनराइज देखेंगे और आपको भी दिखाएंगे। तो गाइस पीछे देखो गाइस, पहाड़ के पास पूरा धुआं धुआं, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। And we didn't stay forever, but it's all we wanted. You were so in love with simple things, and now we're searching for the fire, tripped in kerosene. I've been loving more. तो फिलहाल हम जा रहे हैं अभी लेक के पास, आप लोग देख सकते हो। Living lies off of highs and lows. तो अभी हम पहुंच चुके हैं बाल्डा कैब का लेक के पास। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ सन भी रिफ्लेक्ट हो रहा है, कितना अच्छा लग रहा है गाइस। पूरा मतलब अलग ही लेवल लग रहा है। मैं एक्सपेक्ट नहीं किया था इतना अच्छा लेक होगा और इतना अच्छा व्यू पॉइंट होगा गाइस। मतलब पूरा कैब देखने के लिए सब है यहाँ पे, सब रेडी हो चुका है हमारा। तो निकलेंगे अभी हम। तो हमारा पॉन्ड देख चुके हैं हम लोग, तो अभी निकलेंगे कैब देखने के लिए। Couldn't get nothing, but we'll never run out. We'll be friends, babe. हमारा पॉन्ड है स्टार्टिंग में, तो हम लोग वहाँ ऊपर कैंप किए थे। तो गाइस देखो गाइस, नज़ारा देखो कितना सुंदर है। मतलब पूरा बादल पूरा पास पे आ चुका है, ऐसे लग रहा है पूरा। रोड लेकिन बहुत खराब है, घाटी टाइप है रोड। Please, baby, can you hear me calling? Oh, it's all or nothing when you're free, baby. रोड में आते आते यहाँ एक पहले कैब पड़ेगा, वहाँ पे भगवान रहते हैं बोलते हैं सब लोग। और सामने होगा हमारा कैब, जहाँ कि हम जाएंगे अभी, देख सकते हो आप लोग गाइस। तो कैब का रोड इधर से स्टार्ट होता है, ऊपर है कैब हमारा पूरा। मतलब यो साई ब्रो, देख सकते हो गाइस। फाइनली हम बाल्डा कैब में पहुंच चुके हैं। तो अभी हमारा सब है यहाँ पे। तो फिलहाल हम कैब के अंदर है, आप लोग देख सकते हो। वहाँ पे फोटो शूट चल रहा है उन लोगों का। तो अभी सब हम यहाँ पे है, देख सकते हो गाइस कितना अच्छा है लग रहा है। यहाँ पे ठंडा भी मस्त है। और ऊपर देखो गाइस, यही देखने के लिए सब आते हैं यहाँ। यही पे ये फेमस है। इस तरफ भी एक है, आप लोग देख सकते हो। दो हुआ है। इन लोग का मानना है कि यहाँ पे भगवान रहते हैं। तो गाइस अभी हम निकलेंगे यहाँ से। तो फिलहाल टाइम हो चुका है 11 बजने वाला है। तो अभी हम निकलेंगे हम यहाँ से बाल्डा कैब से। गाइस तो बाल्डा कैब का सबसे डेंजरस रोड यहाँ है।
घाटी टाइप है, तो बहुत मुश्किल हुआ था रात में आने के लिए, वीडियो नहीं बना पाया। तो अभी मॉर्निंग का वीडियो बना रहा हूँ मैं घाटी का, आप लोग देख सकते हो। तो आप लोग आओगे, अगर घूमने आओगे तो देख के आना, थोड़ा रिस्क बहुत है। फिलहाल 2 बज चुका है और हम रूम में भी पहुंच चुके हैं। तो आज बहुत इंजॉय किया वहाँ पे, और आप भी ट्राई करो जाने के लिए बाल्डा कैब में। और अगर नाइट कैंप कर रहे हो तो बहुत इंजॉय करोगे यार। हम लोग तो बहुत इंजॉय किए हैं, आप लोग वीडियो में देख ही सकते हो। हम लोग बहुत टायर्ड हो चुके हैं इतना दूर सफ़र करके। तो आज के लिए इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा भी अच्छा लगा होगा तो लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय।